यहाँ पर यह लड़का भागते हुए आता है और इस बूढ़े को बेग फेंक देता है और कहता है अभी 2 आदमी आएंगे, तुम उन्हें किसी हाल में ये बेग मत दे देना। तभी ये दोनों लड़के आते हैं और इस बूढ़े से पूछते हैं तूने यहाँ किसी बच्चे को देखा है? तो बूढ़ा कहता है हाँ देखा है, बच्चा आगे की तरफ भागते हुए गया है। फिर ये दोनों आगे चले जाते हैं। तब बूढ़ा बच्चे से कहता है क्या है इस बेग में ऐसा जो तू अपनी जान खतरे में डाल रहा है? तो बच्चा कहता है इसमें लाखों रुपए हैं। तभी ये दोनों लड़के वापस आ जाते हैं और कहते हैं बूढ़े तूने ही लड़के को, जा बेटा। आज जो इस वीडियो को पूरा देखेगा और सच्चे मन से कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो उसकी मनोकामना इसी महीने में पूरी हो जाएगी। के को छुपाया है बता कहाँ है? फिर ये दोनों पेट्रोल का ड्रम पलट देते हैं और बच्चे को उसमें से निकालकर बढ़े से खजाने का बेग लेकर चले जाते हैं।